सब्सक्राइब कीजिए इंडियन डिफेंस न्यूज चैनल को और बेल आइकन को दबाइए डिफेंस रिलेटेड न्यूज सबसे पहले देखने के लिए। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अंशुमन नायक और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है इंडियन डिफेंस न्यूज की डिफेंस टॉक सीरीज में, जहां पर हम रोज नए नए डिफेंस अपडेट्स लेके आते हैं। तो चलिए देर ना करते हुए आज की वीडियो शुरू करते हैं। आज की पहली अपडेट एमका की तरफ से है। एडीए के डायरेक्टर डॉक्टर गिरीश देवधर जी ने मीडिया से बात करते हुए कहा है कि इंडियन नेवी के लिए एक 5th जनरेशन की कैरियर बेस्ड फाइटर को डेवलप करने के लिए फ्लेक्सिबिलिटी स्टडी को अभी पूरा किया जा चुका है और ये एमका का एक नेवल वेरिएंट होने वाला है, जिसको डेवलप करने के लिए 2016 में इंडियन नेवी की तरफ से एडीए को कहा गया था और अभी इंडियन नेवी की तरफ से एडीए के द्वारा दिए गए रिपोर्ट को अप्रूव भी कर दिया गया है। अभी एडीए की तरफ से बताया गया है कि 2019 के अंत तक इसकी डिज़ाइन फेज शुरू होने वाली है। जहां तक उम्मीद किया जा रहा है कि इसकी डिज़ाइन एमका की एयरफोर्स वेरिएंट से थोड़ा सा अलग रहेगा और इसे कैरियर से टेक ऑफ और लैंड करने के लिए इसकी विंग सेक्शन को थोड़ा सा बड़ा किया जाएगा। एमका की नेवल वेरिएंट को हमारे फ्यूचर एयरक्राफ्ट कैरियर आईएनएस विशाल में डिप्लॉय किया जाएगा और इसकी प्रोडक्शन 2030 के बाद ही शुरू होने वाली है। लेकिन तेजस MK2 की नेवल वेरिएंट को लेके अभी एक और अपडेट आई है, जिसके मुताबिक इसे आईएनएस विक्रांत में डिप्लॉय करने की प्लानिंग अभी की जा रही है और 2020 से इस पर काम करना शुरू किया जाएगा। अगला अपडेट CISF यानी कि सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्सेस की तरफ से है। दिल्ली की मेट्रो यूनिट में डिप्लॉय किए गए CISF की तरफ से अभी उनके लिए पेंटबॉल गन्स को खरीदने के लिए रिक्वेस्ट किया गया है। इन गन्स को वो प्रैक्टिस और मॉक ड्रिल्स के दौरान इस्तेमाल करने वाले हैं। CISF की तरफ से इस प्रपोजल को पिछले महीने ही दिल्ली की मेट्रो रेल कॉर्पोरेशन को भेजा गया था और अगर इसे क्लियरेंस मिलता है तो इस प्रपोजल को होम मिनिस्ट्री को फॉरवर्ड किया जाएगा। CISF के एक सीनियर ऑफिसर का कहना है कि अभी कॉम्बैट ड्रिल्स के दौरान हमारे कमांडोज को रियल बुलेट शूट करने के लिए इजाज़त नहीं दिया जाता और वो सच में बुलेट को फायर नहीं कर पाते हैं। इसी वजह से पेंटबॉल गन को खरीदने के लिए अभी प्रपोजल दिया गया है और इससे करीब 30 से 50 गन को भी खरीदा जा सकता है। अगला अपडेट आईएनएस विक्रांत यानी कि हमारी पहली इंडिजिनस एयरक्राफ्ट कैरियर को लेके है। हमारे नेवी चीफ सुनील लांबा जी ने आज मीडिया को बताते हुए कहा है कि इंडियन नेवी में 2021 तक के आईएनएस विक्रांत को शामिल कर दिया जाएगा और इस प्रोग्राम में अभी कोई भी डिले नहीं हो रही है। अभी आईएनएस विक्रांत का आउटफिटिंग स्टेज चल रहा है और इसी के साथ ही इसकी हार्बर एक्सेप्टेंस ट्रायल को भी कंडक्ट किया जा रहा है। इसके बाद जुलाई से इसकी सी ट्रायल भी शुरू कर दिया जाएगा। कुछ महीने पहले कैग की तरफ से एक रिपोर्ट दिया गया था, जिसके मुताबिक आईएनएस विक्रांत की डिलीवरी शायद पोस्टपोन हो सकता था और इसकी कंस्ट्रक्शन पूरा होते होते 2023 तक का वक्त लग सकता था। लेकिन अभी नेवी चीफ के द्वारा दिए गए स्टेटमेंट के मुताबिक 2020 से 2021 के अंदर ही आईएनएस विक्रांत को नेवी में शामिल कर दिया जाएगा। अगला अपडेट पाकिस्तान की तरफ से। डिफेंस वर्ल्ड में आई एक रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान अभी इजिप्ट से मिराज 5 फाइटर को खरीदने वाली है। पाकिस्तान और इजिप्ट के बीच इन फाइटर्स को खरीदने के लिए लगभग 2 साल से नेगोशिएशन किया जा रहा था, लेकिन अभी पाकिस्तानी मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इस डील को फाइनल कर दिया गया है और जल्दी से ही पाकिस्तान को मिराज 5 की पहली बैच मिलने वाली है। इन जेट को इजिप्टियन एयरफोर्स में पहले इस्तेमाल किया जाता था और 2008 में इजिप्ट ने मिराज 5 फाइटर्स में RC-400 रडार, हेलमेट माउंटेड डिस्प्ले सिस्टम जैसे कुछ नए अपग्रेड्स किए थे, जिसके बाद ये फाइटर्स रात में भी ऑपरेट कर सकते थे। इनिशियली पाकिस्तान को इजिप्ट की तरफ से 30 मिराज 5 फाइटर को ऑफर किया गया था और पाकिस्तान की तरफ से अभी बताया गया है कि इन जेट को अभी वो रिजर्व में रखने वाले हैं और इनमें से बस कुछ ही जेट को वो ऑपरेशनल करने वाले हैं। अगला अपडेट पोर्तुगल की तरफ से। इकोनॉमिक टाइम में एक रिपोर्ट के मुताबिक इंडिया और पोर्तुगल के बीच अभी डिफेंस और एविएशन सेक्टर में जॉइंट पार्टनरशिप करने के लिए विचार किया जा रहा है। पोर्तुगल अभी एक उभरता हुआ डिफेंस इंडस्ट्री है और वो अभी इंडिया के साथ मिलकर मेक इन इंडिया इनिशिएटिव के अंदर नॉन लिथल डुअल यूजर इक्विपमेंट्स को प्रोड्यूस करना चाहते हैं। पोर्तुगल के डिफेंस मिनिस्टर जोआओ गोम्स जी ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि पोर्तुगल के डिफेंस कंपनीज अभी इंडिया के प्राइवेट सेक्टर कंपनीज के साथ टाई अप करना चाहते हैं और अगर ऐसा होता है तो पोर्तुगल की तरफ से इंडिया को अपने एम्ब्रॉयडरी एयरक्राफ्ट की मेंटेनेंस के लिए सपोर्ट प्रोवाइड किया जाएगा और साथ ही वो इंडिया को शिप बिल्डिंग के क्षेत्र में भी असिस्टेंस प्रोवाइड करेंगे। दोस्तों अभी के लिए इतना ही, मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक और कमेंट कीजिएगा और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा।